हेलो डियर स्टूडेंट्स, टुडे वी शैल कंप्लीट द चैप्टर 3 ऑफ फुटप्रिंट्स द आउटफिट द मिडनाइट विजिटर रिटन बाय रॉबर्ट आर्थर हु वाज एन अमेरिकन राइटर ऑफ मिस्ट्री एंड स्पेकुलेटिव फिक्शन। इन दिस स्टोरी रॉबर्ट आर्थर इज डिस्कसिंग अबाउट पॉसिबल ए सीक्रेट एजेंट हु वाज एक्सपेक्टिंग टू गेट वेरी इंपॉर्टेंट पेपर्स इन रिपोर्ट्स। Another secret agent, Max, threatens him with a pistol, demanding the report. Robert Arthur is discussing about one more secret agent whose name is Max. He enters in his house and was demanding that report. Let us see how much important that report was, about what that report was, and how Ossible outwit him. Outwit him means how he befools him, how he defeats him. Let us see the story. Ossible did not fit any description of a secret agent Fowler had ever read. Here one more character is there, Fowler. Fowler was a young romantic writer. He came to meet a secret agent, Ossible, in his office. Actually, he had come to gather necessary material for his book on secret agents. So that's why he came at the house of Ossible. Following him down the musty corridor of the gloomy French hotel where Ossible had a room, Fowler felt let down. It was a small room on the 6th and top floor and scarcely a setting for a romantic adventure. Following him down the musty corridor. Musty corridor means, musty means full of smell, bad smelling corridors, and the gloomy. Gloomy means dark, where darkness is there. Here Ossible had a room, Fowler felt let down. After meeting Ossible, Fowler was not feeling good. It was a small room on the 6th and top floor and scarcely a setting for a romantic adventure. By looking that room, Fowler was not believing that here would be any romantic adventure. Ossible was, for one thing, fat, very fat. Ossible, to whom Fowler had been thinking that he would be very slim, very active, but on the contrary, Ossible, secret agent, was very fat. And then there was his accent. Second thing is his accent. Accent means pronunciation, tone, uchcharan. Though he spoke French and German passably, he had never altogether lost the American accent he had brought to Paris from Boston 20 years ago. Though he spoke French and German passably, passably means tolerably, comfortably, he had never altogether lost the American accent. But American accent he had never lost, which he had brought to Paris from Boston 20 years ago. Now, let us see what Ossible is saying to Fowler. "You are disappointed," Ossible said wheezily over his shoulder. Wheezily means making a breathing sound. Wheezily means making a breathing sound. "You are disappointed." तुम उदास लग रहे हो, निराश लग रहे हो. "You were told that I was a secret agent, a spy, dealing in espionage and danger." कि तुम्हें ये बताया गया होगा कि I was a secret agent, कि मैं एक secret agent हूँ, spy हूँ, dealing in espionage. Espionage means doing the work of a spy, जासूसी का काम करना. Espionage means detective, जासूसी का काम करना. "And danger. You wished to meet me because you were a writer, young and romantic. You envisioned mysterious figures in the night, the crack of pistols, drugs in the wine." Envisioned means imagine. What is the meaning of envisioned? Imagine. तुमने ये कल्पना की होगी कि mysterious figures in the night, the crack of pistols, gun की आवाज, drugs in the wine.
Instead, you have spent a dull evening in a French music hall with a sloppy fat man who, instead of having messages slipped into his hand by dark-eyed beauties, gets only a prosaic telephone call making an appointment in his room. Instead, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है, इसके बजाय तुमको क्या मिला? You have spent a dull evening in a French music hall with a sloppy fat man. Sloppy fat man means untidy, careless, लापरवाह आदमी, lazy. Instead of having messages slipped into his hand by dark-eyed beauties. Dark-eyed beauties means beautiful women. Gets only a prosaic telephone call making an appointment in his room. You have been bored. ऐसे लगता है कि तुम बोर हो गए हो. The fat man chuckled to himself. Chuckled means laughing silently by keeping the mouth closed. मुंह बंद करके हंसना, चुपचाप हंसना. As he unlocked the door of his room and stood aside to let his frustrated guest enter. Frustrated guest, who is guest? Fowler. Fowler एक राइटर है जो ओसिपल के पास आया है उसकी डिटेक्टिव स्टोरी सीक्रेट एजेंट सीक्रेट एक्सपीरियंस के बारे में जानने के लिए. वो कुछ लिखना चाहता है इनके बारे में. बट ही वॉज डिसअपॉइंटेड. इवन ओसिपल फील्स दिस थिंग. ओसिपल को भी ये चीज़ फील होती है कि आफ्टर कमिंग हेयर दिस राइटर यंग मैन फाउलर इज़ नॉट फीलिंग कम्फर्टेबल. ही इज़ फीलिंग बोर्ड. लेट अस सी वॉट हैपन नेक्स्ट. यू आर डिसल्यूजेंट, ओसिपल टोल्ड हिम. But take cheer, my young friend. Presently, you will see a paper, a quite important paper. You are disillusioned. Disillusioned means you have become disappointed, भ्रमित हो गए हो. Illusion means and but take cheer. लेकिन आप खुश रहो. Don't worry. Don't be frustrated. Don't be disappointed. Presently, you will see a paper. अभी आपको एक paper दिखेगा. A quite important paper, which is very important paper. Which several men and women have risked their lives. उस पेपर के लिए several men and women. Several means many. Many men and women have risked their lives for that paper. Come to me. Someday soon that paper may well affect the course of history. In that thought is drama, is there not? Someday soon the paper may well affect the course of history. कुछ ही दिनों में वो जो पेपर मेरे पास आने वाले हैं that may affect the course of history. वो इतिहास में बदल देंगे. ऐसे important paper हैं. In that thought is drama, is there not? ऐसा सोचे तो एक ड्रामे की तरह लग रहा है, क्या नहीं है? As he spoke, Osibel closed the door behind him. वो अपने रूम में जा रहे थे तो अंदर एंटर करके गेट बंद किया. Then he switched on the light. तो लाइट ऑन की. And as the light came on, Fowler had his first authentic thrill of the day. Authentic means real, genuine, जिसको आप बोलते हैं. And thrill means excitement. अभी तक तो वो बोर हो रहा था, लेकिन जैसे लाइट ऑन हुई, Fowler had his first authentic thrill of the day. क्या authentic thrill थी? For halfway across the room, a small automatic pistol in his hand stood a man. Automatic pistol means self-working pistol. There was in the hand of a man. मतलब ऑसिबल के रूप में एक आदमी खड़ा हुआ था. ऑसिबल blinked a few minutes, few times. Blinked means closing and opening of eyes, आँखें झपकाना. ऑसिबल blinked a few times. Max, he wheezed. Wheezed meaning I already told you. Breathe very heavily. Max, you gave me quite a start. Quite a start means surprise. What is the meaning of start? Surprise. हैरान कर दिया. I thought you were in Berlin. I thought, possibly saying, he thought that he was in Berlin. But what are you doing here in my room? लेकिन तुम यहाँ मेरे कमरे में क्या कर रहे हो? तो you can see this thing as soon as they switch on. This is possible. I will show you in picture.
he is Ausable, and behind him he is Fowler, and the person who is having gun in his hand, he is a Max. So this is the case. You are watching. This is the room of Ausable. ये जो room किसका है? Ausable का है. और he was surprised. He was having a gun in his hand, automatic pistol. Let us proceed further. Max was slender, a little less than tall. Slender का meaning होता है पतला, lean and thin. दुबला पतला जिसको हम बोलते हैं, lean and thin. Tall, height भी अच्छी है. दोनों का comparison अगर आ जाता है question में, Ausable और Max का compare करना, तो Ausable is very fat man और Max है वो क्या है, slim है, tall है. With features that suggested slightly the crafty pointed countenance of a fox. Max was slender, slim, a little less than tall, with features that suggested slightly the crafty. Crafty means very clever. Countenance of a fox. Crafty means very clever. Okay. And pointed countenance of a fox. Pointed countenance. Countenance means facial expression. उसके जो फेशियल एक्सप्रेशन है, जैसे लोमड़ी चलाक होती है, फेशियल एक्सप्रेशन, तो उसके जो चेहरा है, उसके जो हाव भाव हैं, कैसे हैं, बिल्कुल लोमड़ी की तरह, क्लेवर दिख रहा है ये मैक्स. देयर वॉज अबाउट हिम असाइड फ्रॉम द गन नथिंग एस्पेशली मिनेसिंग. अब ये चीज़ थी उसके बारे में, चलाक दिख रहा था, बस एक गन के अलावा, एक्सेप्ट द गन नथिंग एस्पेशली मिनेसिंग. मिनेसिंग का मीनिंग होता है थ्रेटनिंग, हॉरिबल. और कुछ डर नहीं लग रहा था, उसकी शक्ल देख कर तो डर नहीं लग रहा था, लेकिन उसके हाथ में जो गन थी, ऑटोमेटिक पिस्टल, उसे देख कर डर जो है वो ज़रूर लग रहा था. तो लेट अस सी व्हाट ही विल डू, व्हाट ही विल डिमांड. द रिपोर्ट ही मर्मर्ड. मर्मर्ड का मतलब होता है मटर्ड. What is the meaning of murmured? Muttered. जब आप मुंह में कुछ बोलते हो, muttering करते हो, muttered. The report, he muttered. The report that is being brought to you tonight concerning some new missiles. I thought I would take it from you. It will be safer in my hands than in your. So this is the statement of Max. Sometime it can come in the scene passages. Para आ सकता paper में. कि हुज वर्ड्स आर दीज. तो वर्ड्स किसके हैं? मैक्स के हैं. हु इज़ द स्पीकर इन दिस लाइन? मैक्स. मैक्स कह रहा है कि मेरे को रिपोर्ट चाहिए. हु इज़ ही हियर? मैक्स. तो आई थॉट आई वुड टेक इट फ्रॉम यू, इट विल बी सेफर इन माई हैंड्स दैन इन यूर्स. तो रिपोर्ट किसके बारे में है? लेट अस सी. मिसाइल्स के बारे में. द रिपोर्ट इज़ अबाउट मिसाइल्स. रिपोर्ट किसके बारे में है? मिसाइल्स के बारे में. तो कहानी हमें समझ आ गई है. स्टोरी इज़ वेरी क्लियर. मैक्स हैज़ कम इन द हाउस ऑफ Ausable टू टेक द रिपोर्ट. द रिपोर्ट वॉज रिलेटेड टू न्यू मिसाइल्स. तो अभी हमें देखना है कि पिस्टल के डर से Ausable वो जो रिपोर्ट है मैक्स को देगा या नहीं देगा. लेट अस सी. Ausable मूव टू एन आर्म चेयर and sat down heavily. I am going to raise the devil with the management this time and you can bet on it, he said grimly. देखिए, पिस्टल देखकर डर जाना चाहिए था, भागने की कोशिश करनी चाहिए थी या अटैक की, लेकिन ऐसा कुछ Ausable ने नहीं किया, बल्कि वो ही sat on an armchair. And what he said, क्या बोला वो? I am going to raise the devil with the management this time and you can bet on it. अब ये मैनेजमेंट कौन आ गई बीच में? मैनेजमेंट जिस होटल में वो रह रहा था, होटल की मैनेजमेंट के बारे में बात कर रहा है. एंड यू कैन बेट ऑन इट. आई रेज द डेविल. आई रेज द डेविल मतलब मैं मैनेजमेंट से इस बार लड़ाई करूँगा, पूछूँगा, डील विद एग्रेसिवली.
रेज द डेविल मीन्स डील विद एग्रेसिवली विद द मैनेजमेंट एंड यू कैन बेट ऑन इट। बेट ऑन का मतलब शर्त लगा सकते हो, इस बार मैनेजमेंट को मैं छोड़ूंगा नहीं। कौन सी शर्त, किस तरह की मैनेजमेंट से डीलिंग करेगा, लेट अस सी। ही सेड ग्रिमली, ग्रिमली का मतलब होता है सीरियसली, बड़े ही सीरियस टोन में उसने ये बात कही। दिस इज़ द सेकेंड टाइम इन ए मंथ दैट समबडी हैज़ गॉट इन टू माई रूम थ्रू दैट न्यूसांस ऑफ ए बालकनी। कहता है कि ये सेकेंड टाइम हुआ है, इस एक ही महीने में सेकेंड टाइम कि कोई मेरे रूम में आ गया है थ्रू दैट न्यूसांस ऑफ ए बालकनी। न्यूसांस का मतलब होता है द कोज ट्रबल्स, परेशान करने वाली। फाउलर्स आईज वेंट टू द सिंगल विंडो ऑफ द रूम, जैसे ही उसने बालकनी बोला तो फाउलर की जो आंखें हैं, फाउलर कौन है, राइटर, वेंट टू द सिंगल विंडो ऑफ द रूम, तो विंडो की तरफ उसकी निगाह गई। इट वॉज एन ऑर्डिनरी विंडो अगेन विस्ट नाउ द नाइट वॉज प्रेसिंग ब्लैकली, मतलब शाम से अब रात हो रही थी। ऑर्डिनरी विंडो बिल्कुल आम एक विंडो, खिड़की की तरह खिड़की है। तो जैसे ही बालकनी की बात कर रहा है ऑसिबल, मैक्स सेड बालकनी विद ए रेजिंग इन्फ्लेक्शन, विद ए राइजिंग इन्फ्लेक्शन। इन्फ्लेक्शन का मतलब होता है राइजिंग एक्सेंट। व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ इन्फ्लेक्शन, राइजिंग एक्सेंट, ऊंचे स्वर में, क्योंकि उसने गन दिखा रखी थी, पेपर मांग रहा था, और ऑसिबल ने बात कौन सी स्टार्ट कर दी, बालकनी की, और मैक्स जोर से बोला बालकनी, नो ए पास की, आई डिड नॉट नो अबाउट द बालकनी, इट माइट हैव सेव्ड मी सम ट्रबल हैड आई नो। दिस इज द स्टेटमेंट ऑफ मैक्स, कहता नो नो मैं किसी बालकनी से नहीं आया हूँ, ए पास की, मेरे पास क्या थी, एक पास की थी, मास्टर की थी। आई डिडेंट नो अबाउट द बालकनी, मुझे बालकनी कुछ नहीं पता, इट माइट हैव सेव्ड मी सम ट्रबल हैड आई नोन, अगर मुझे पता होता कि इस रूम में बालकनी है तो आई इट हैड सेव्ड मी सम ट्रबल, तो मुझे इतनी परेशानी ना झेलनी पड़ती। इट इज़ नॉट माई बालकनी, ऑसिबल सैड विद एक्सट्रीम इरीटेशन। ऑसिबल कहते कि यार इट्स नॉट माई बालकनी, ये मेरी बालकनी नहीं है। ऑसिबल सैड विद एक्सट्रीम इरीटेशन, इरीटेशन मीन्स इरीटेटिंग मैनर। इट बिलोंग्स टू द नेक्स्ट अपार्टमेंट, ये तो नेक्स्ट अपार्टमेंट जो फ्लैट है उनकी है। ही ग्लैंस्ड एक्सप्लेनेटरली एट फाउलर, ग्लैंस का मीनिंग होता है व्यू, देखना। एक्सप्लेनेटरली मीन्स एज इफ गिविंग एक्सप्लेनेशन, जैसे किसी चीज की एक्सप्लेनेशन दे रहा हो। यू सी He said this room, फिर क्या explain कर रहा है, क्या कर रहा है, this room used to be part of a large unit, कि जिस room में हम रह रहे हैं ये room जो है एक large unit का part होता था, and the next room through that door there, उस दरवाजे तक, used to be the living room, ये living room होता था। कौन सा room होता था, living room होता था। इट हैड द बालकनी विच एक्सटेंड्स अंडर माई विंडो नाउ, इसकी जो बालकनी थी अब वो कहाँ आ गई, मेरे विंडो तक आ गई है। यू कैन गेट ऑन टू इट फ्रॉम द एम्प्टी रूम टू डोर्स डाउन, तुम जो है इसमें जा सकते हो फ्रॉम द एम्प्टी रूम टू डोर्स डाउन, एंड समबडी डिड लास्ट मंथ, और किसी ने ऐसा किया भी था। द मैनेजमेंट प्रोमिस टू ब्लॉक इट ऑफ बट दे हैव नोट, पॉसिबल इज सेंग दैट कि मैनेजमेंट ने ये प्रोमिस किया है कि इसे हम बंद कर देंगे, लेकिन अभी तक ऐसा उन्होंने नहीं किया है। तो मैक्स ग्लैंस्ड एट फाउलर हु वॉज स्टैंडिंग स्टिफली नॉट फार फ्रॉम पॉसिबल एंड वेव्ड द गन विद ए कमांडिंग जेस्चर, प्लीज सिट डाउन। He said, we have a wait of half an hour, I think. तो this time Max ने ऑसिबल की तरफ जो
फाउलर खड़ा था उसकी तरफ इशारा करते हुए कहा कि यू सिट डाउन, वी हैव ए वेट ऑफ हाफ एन आवर, अभी आधा घंटे की इंतज़ार करनी पड़ेगी आई थिंक। एंड ओसिबल सेड 31 मिनट्स, 30 मिनट्स नहीं भाई, 31 मिनट्स। ओसिबल सेड मूडली, द अपॉइंटमेंट वॉज फॉर 12:30। अपॉइंटमेंट कब की है? 12:30 की है। आई विश आई न्यू हाउ यू लर्न अबाउट द रिपोर्ट मैक्स, काश मुझे पता चल जाए कि तुम्हें रिपोर्ट के बारे में कैसे पता चला मैक्स। द लिटिल स्पाई स्माइल्ड एविली, द लिटिल स्पाई है इन एविल मैनर ही स्माइल्ड एंड स्पाई स्माइल्ड एविली एंड वी विश वी न्यू हाउ योर पीपल गॉट दैट रिपोर्ट बट नो हार्म हैज़ बीन डन, आई विल गेट इट बैक टू नाइट। वॉट इज़ दैट, हु इज़ एट द डोर? तो जब मैक्स से बात कर रहा था कि एंड वी विश वी न्यू हाउ योर पीपल गॉट दैट रिपोर्ट, तुम्हारे लोग ये रिपोर्ट कैसे लेते हैं, बट नो हार्म हैज़ बीन डन, अभी कोई नुकसान नहीं हुआ है, आई विल गेट इट बैक टू नाइट, वो रिपोर्ट मैं आज ले लूँगा। इतने में डोर पर जो है वो नॉकिंग की आवाज़ होती है, तो मैक्स कहता है व्हाट इज़ दैट, ये क्या है, हु इज़ एट द डोर, ये दरवाजे पे कौन है, नॉकिंग कौन कर रहा है। फाउलर जंप एट द सडन नॉकिंग एट द डोर, ऑसिबल जस्ट स्माइल, दैट विल बी द पुलिस। ऑसिबल जो है वो स्माइल करता है और क्या कहता है कि दैट विल बी द पुलिस, पुलिस होगी। ही सैड आई थॉट दैट सच एन इम्पॉर्टेंट पेपर एज द वन वी आर वेटिंग फॉर शुड हैव ए लिटल एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन। पॉसिबल सैड दैट कि जो इतने इम्पॉर्टेंट पेपर थे, मैंने सोचा इसकी एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन तो होनी ही चाहिए। आई टोल्ड देम टू चेक ऑन मी टू मेक श्योर एवरी थिंग वॉज ऑल राइट, मैंने पुलिस को बोला था कि आप निगाह रखना कि सब कुछ ठीक ठाक है या नहीं। और पुलिस का नाम सुनते ही मैक्स बिट हिज लिप नर्वसली, मैक्स बिट हिज लिप्स नर्वसली। द नॉकिंग वॉज रिपीटेड, अब नॉकिंग दोबारा से हो रही है। वॉट विल यू डू नाउ मैक्स, ऑसिबल आस्ट, मैक्स अब क्या करोगे। इफ आई डू नॉट आंसर द डोर दे विल एंटर एनी वे, द डोर इज अनलॉक्ड एंड दे विल नॉट हेसिटेट टू शूट, अगर मैं जवाब नहीं दूंगा तो दे विल एंटर एनी वे, पुलिस अंदर आ जाएगी। अ डोर इज अनलॉक, दरवाजा खुला है, एंड दे विल नॉट हेजिटेट टू शूट यू। तो मैक्स फेस वॉज ब्लैक विद एंगर, मैक्स का जो चेहरा है वो गुस्से से काला हो गया, ब्लैक। एज ही बैक्ड स्विफ्टली टूवर्ड्स द विंडो, स्विफ्टली का मतलब होता है क्विकली, इन्हें तो पीछे से स्पीड से जो है विंडो की तरफ जो गया। He swung a leg over the sill. He swung a leg over the sill. Swung का मतलब होता है moving. Swung का मतलब क्या होता है? Move. पाँव को हिलाया ऊपर उसने विंडो सिल पे। Send them away. और क्या बोल रहा है? पुलिस को भेज दो। He warned. He gave a warning. I will wait on the balcony. Send them away or I will shoot and take my chances. पुलिस को भेज दो नहीं तो मैं क्या करूँगा, आई विल शूट एंड टेक माई चांसेस, चांसेस का मतलब अपॉर्चुनिटी। द नॉकिंग एट द डोर बिकेम लाउडर एंड वॉइस वॉज रेज्ड, नॉकिंग जो है वो और ज़्यादा तेज हो गई। मिस्टर ऑसिबल, मिस्टर ऑसिबल, लेट अस सी फर्दर। ये अभी आप देख रहे हैं ये मैक्स है, ही स्वंग हिज लेग हेयर ऑन द विंडो सिल, ये जो है विंडो सिल होती है, विंडो सिल एक स्पेस एट द बॉटम ऑफ विंडो, इसको सिल बोलते हैं, उसने पैर रखा हुआ है उसके अंदर। तो और ये ऑसिबल यहाँ बैठा हुआ है चेयर पे अपने, और ये फाउलर यहाँ पर खड़ा हुआ है, और गेट पे क्या हो रही है, नॉकिंग हो रही है, ठीक है। तो वेन अ पर्सन वो स्टैंडिंग
They were announcing, "Ossible, Mr. Ossible." The keeping his body twisted so that his gun still covered the fat man and his guest. अपनी बॉडी किस तरह से ट्विस्ट कर लिया ताकि जो उसकी गन है दैट कैन कवर ऑसिबल एज वेल एज फाउलर, दोनों हिल ना सकें. द मैन एट द विंडो ग्रैस्प द फ्रेम विद हिज फ्री हैंड टू सपोर्ट हिमसेल्फ, देन ही स्वंग हिज अदर लेग अप एंड ओवर द विंडो सील. पहले एक लात रखी, एक हैंड से सपोर्ट ली और दूसरे हैंड से दूसरी लेग भी उसने ऊपर रख ली. द डोर नॉब टर्न्ड, जितने भी जो डोर नॉब थी वो टर्न हुई, लॉक खुल गया. स्विफ्टली मैक्स पुश्ड विद हिज लेफ्ट हैंड टू फ्री हिमसेल्फ फ्रॉम द सिल एंड ड्रॉप टू द बालकनी. तो पुश्ड विद हिज लेफ्ट हैंड टू फ्री हिमसेल्फ, अपने आप को फ्री करने के लिए विंडो सिल से वो गया, ड्रॉप किया, उसने छलांग लगाई, ड्रॉप टू द बालकनी, बालकनी में गिर गया, छलांग लगाई. एंड देन एज ही ड्रॉप्ड, जैसे ही वो गिरा, छलांग लगाई, ही स्क्रीम्ड वंस शिली. स्क्रीम का मतलब क्या होता है? क्राई लाउडली, जोर से उसने चीख की आवाज़ लगाई. द डोर ओपन एंड ए वेटर स्टूड देयर विद अ ट्रे. इतने में दरवाज़ा खुलता है, लेकिन जैसा कि ऑसिबल ने बताया कि वहाँ पर पुलिस है, बट इन प्लेस ऑफ पुलिस हु वाज स्टैंडिंग देयर, पुलिस इन प्लेस ऑफ पुलिस हु वाज स्टैंडिंग देयर, वेटर, वेटर था गेट के ऊपर. ए बॉटल एंड टू ग्लासेस विद ए ट्रे, उसके हाथ में ट्रे थी, बॉटल थी और साथ में दो ग्लासेस थे. हेयर इज़ द ड्रिंक यू ऑर्डर फॉर वैन यू रिटर्न्ड, सर ये आपका ऑर्डर है जो आपने मुझे दिया था. ही सैड एंड सेट द ट्रे ऑन द टेबल, डेफ्टली अनकॉक द बॉटल, बॉटल को उसने खोला, एंड लेफ्ट द रूम. डेफ्टली का मीनिंग होता है चलाकी से, क्लेवरली, द मीनिंग ऑफ डेफ्टली क्लेवरली. अनकॉक्ड द बॉटल, अनकॉक्ड का मतलब, अनकॉर्क का मतलब होता है ओपन, ढक्कन को खोलना, वो कॉर्क को जो लगा होता है उसको खोलना. अनकॉक द बॉटल एंड लेफ्ट द रूम. वाइट फेस्ड फाउलर स्टेयर्ड आफ्टर हिम, जो वाइट, जिसका चेहरा वाइट पड़ चुका था डर के कारण, ही स्टेयर्ड आफ्टर हिम. स्टेयर्ड का मतलब होता है गेज्ड, टकटकी लगा के देखना, बिना पलक झपकाए, इसको स्टेयरिंग कहते हैं. बट ही स्टैमर्ड, स्टैमर्ड का मतलब होता है स्पीकिंग हाल्टिंगली, रुक रुक के बोलना, स्टैमर्ड. बट द पुलिस, वो पुलिस, तुम तो पुलिस कह रहे थे. ऑसिबल साइड देर वर नो पुलिस, ऑसिबल क्या कहते हैं कि देर वर नो, साइड का मतलब जोर से उसने सांस लेके बोला कि देर वर नो पुलिस, कोई पुलिस नहीं है. ओनली हैनरी, ये तो सिर्फ हैनरी था, वेटर था, होम आई वॉज एक्सपेक्टिंग, जिसकी मैं इंतज़ार कर रहा था. तो फाउलर सैड, बट वॉन्ट दैट मैन आउट ऑन द बालकनी, फाउलर बिगिन, लेकिन वो जो आदमी बालकनी में खड़ा है वो, नो सैड ऑसिबल ही वॉन्ट रिटर्न, वो वापस नहीं आएगा. नो दैट मैन वुड नॉट रिटर्न, कि वो वापस नहीं आएगा. क्यों नहीं आएगा? यू सी माई यंग फ्रेंड, देर इज़ नो बालकनी, माई फ्रेंड ही विल नॉट रिटर्न बिकॉज देर इज़ नो बालकनी, बालकनी तो वहाँ पर है ही नहीं. तो दिस इज़ द एंड ऑफ द स्टोरी रिटन बाय रॉबर्ट आर्थर. कहने का मतलब वो बालकनी वहाँ पर थी ही नहीं, जानबूझकर ऑसिबल, कुछ लोग होते हैं कि गन देकर घबरा जाते हैं, बट ऑसिबल यूज्ड हिज प्रेजेंस ऑफ माइंड, ही डिड नॉट लूज हिज हार्ट, ही यूज्ड हिज प्रेजेंस ऑफ माइंड, दिमाग का यूज़ किया, मैक्स को बातों में लगाया और ऐसी स्टोरी बनाई, मैक्स को यकीन दिला दिया कि बालकनी है. ऑसिबल मैनेजमेंट को डांटना स्टार्ट करता है कि बालकनी से सेकंड टाइम कोई घुस आया है मेरे रूम में,
मैक्स ये कहता भी है कि मेरे को नहीं पता था कि यहाँ बालकोनी है, मैं तो अपनी पास की से आया हूँ। लेकिन फिर भी मैक्स को ये बिलीव करा देना कि देर इज़ अ बालकोनी। और वैन ऑसिबल वॉज एक्सपेक्टिंग हैंनरी वेटर दैट ही विल कम फॉर गिविंग द बॉटल्स ग्लासेस ट्रे, तो ही सेड दैट पुलिस हैज़ कम। उसे पता था कि डोर पे नोक होने वाला है, और जैसे ही डोर पे नोक होने वाला था वेटर आएगा, तो क्या ऑसिबल व्हाट सेड कि पुलिस हैज़ अराइव्ड, और पुलिस को मैंने बुलाया है। तो मैक्स उसकी बातों में आ गया और उसको कोई रास्ता मिल नहीं रहा था। देन एज ऑसिबल सेड दैट देर इज़ अ बालकोनी, तो वो भी बालकोनी में जंप किया उसने। मैक्स जंप इनटू द बालकोनी, बालकोनी पे जंप किया, और जैसे जंप किया बालकोनी वहाँ पर नहीं थी, वो ऊपर से 6th फ्लोर से जो है वो सीधा नीचे आकर गिर गया और वो मर गया। दैट्स व्हाई ऑसिबल इज सेइंग दैट यू सी माय फ्रेंड ही वॉन्ट रिटर्न, मैक्स अब नहीं आएगा। सो दिस इज़ द स्टोरी रिटन बाय रॉबर्ट आर्थर अबाउट द सीक्रेट एजेंट्स एंड द Midnight Visitor. एट द नेम ऑफ द चैप्टर इज देयर Midnight Visitor. Midnight Visitor कौन है यहाँ पर? क्वेश्चन कैन बी आस्क्ड, हु इज द Midnight Visitor? Midnight Visitor कौन है? मैक्स, जो आधी रात को यहाँ पर आया है और मैक्स को जो है वो बिफूल किया। इन दिस वे ही आउटविट्स, यही हमारा क्वेश्चन था मेन, कि हाउ डिड ऑसिबल आउटविट्स मैक्स, मैक्स को आउटविट्स कैसे करता है? बाई कंपोर्टिंग ए फॉल्स स्टोरी अबाउट द बालकनी। नाउ दीज 5 क्वेश्चंस विल बी डन बाय यू। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।